अस्सलामुअलैकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपको खांसी के इलाज का नुस्खा बताऊंगी। ये ज़्यादा मुश्किल नहीं है, इससे पुरानी खांसी भी ख़त्म हो जाती है। इसको मैं आज़मा चुकी हूँ। इसके लिए हमने मेथी को अच्छा सा धो लिया है। थोड़ी सी मेथी है, बस इतनी। ये ले लें और इसको पैन में डाल लें। इसके लिए कुछ भी नहीं करना है, बहुत आसान है। इसमें 1 गिलास पानी शामिल करें। दो गिलास पानी डाल लें इसके अंदर। अब इसको इतना पकाएं कि ये आधा कप रह जाए, और वो आधा कप पीना है रात को सोते हुए। इसको हम कम आंच पे पकाएंगे, आस्ता आस्ता पके। आधा कप रह जाएगा तो हम इस चूल्हे को बंद कर देंगे। ये हमारा आजमाया हुआ नुस्खा है। इसको मैं पी चुकी हूँ, मेरी खांसी इससे ख़त्म हो गई है। आप लोग भी पिए, इंशाल्लाह आप लोगों को भी फ़ायदा होगा। अब इसको हम इतना पकाएंगे कि आधा कप रह जाएगा। जब आधा कप रह जाएगा तो फिर उतार लेंगे। ये हम लोग ने पका लिया है। 2 गिलास पानी में ये बचाया है हमने पानी। इसको अब हम कप में निकाल लेंगे और रात को सोते हुए इस्तेमाल करना है इसे। अगर किसी को ज़्यादा खांसी हो तो इसमें नमक भी मिला सकता है, थोड़ा सा। बीपी वाला ना मिलाए नमक, जिसको बीपी ना हो वो थोड़ा सा नमक मिला सकता है। और ये देखें, ये तैयार हो गया है। ये खांसी के लिए बहुत ही अच्छा है। अगर आप लोग इस्तेमाल करें, बनाएं, पिएं और आपको आराम हो तो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। ये मेरा तैयार किया हुआ नुस्खा था जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। मैं इस नुस्खे को आजमा भी चुकी हूँ और पी भी चुकी हूँ, और मेरी खांसी में बहुत आराम है। इस आती हूँ, आप लोग भी इसे आजमाएं, पिएं। इसे पिएं आप। और मिलते हैं आइंदा नए नुस्खे के साथ नई वीडियो में इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।